Hello students, how are you? I hope all of you are fine. So today we are going to do our chapter number 5, the noun number. Noun number. So in the starting, as I told you earlier also, there are two numbers in English, the singular and the plural. So two type of numbers are there in English. Singular and plural. All of you know that if one thing is there, that is singular, and more than one thing is there, then they are plural. Right? A noun that denotes one person or thing is said to be in the singular number. A noun. अब देखिए in the starting. A noun that denotes one person. कोई भी नाउन है, देखो कोई भी चीज़, हम जो सिंगुलर प्लूरल देखते हैं वो नाउन को ही देखते हैं ना भाई. नाउन कोई चीज़ का जो नेमिंग वर्ड्स होते हैं उसी को देखते हैं हम भी, ये सिंगल है या प्लूरल है. तो कहता है अ नाउन दैट डिनोट्स वन पर्सन और थिंग, कोई भी नाउन जिससे हमको पता चले कि वो सिंगल है, इज सेड टू बी इन द सिंगुलर नंबर, तो उसको हम सिंगुलर नंबर कहते हैं. एज अब एग्जाम्पल में देखिए, गर्ल सिंगल, तो दिस इज सिंगुलर. काओ, देखो एस किसी के साथ नहीं लगा हुआ, अगर इनके साथ एस लग जाता तो क्या होता, प्लूरल बन जाते. अब ये सिंगुलर की बात कर रहे हैं. गर्ल सिंगुलर, काओ सिंगुलर, नाइफ, नाइफ में के साइलेंट है, नाइफ यू नो, देन टेबल एंड बुक, ऑल दीज आर सिंगुलर नंबर. फाइन, तो जो चीज़ सिंगल है दैट इज कॉल्ड सिंगुलर नंबर. Second is a noun that denotes more than one person or thing is said to be in the plural number. So here what we come to know, if more than one things are there, एक से अगर ज़्यादा हैं तो उस केस में फिर हम नंबर को, जो वो नाउन होता है उसको हम प्लूरल नंबर बोलते हैं. फॉर example, boys, girls, cows, knives, tables, books. सो यहाँ से हमको, हमने क्या देखा, ये सब क्या है, प्लूरल नंबर है. वैसे भी एस लगा हुआ है तो एक से ज़्यादा हो जाएंगे ऑटोमेटिकली, हमको पता है, तो ये दीज आर प्लूरल नंबर. फाइन, सो लुक एट सानियाज रूम. अब यहाँ से हमने देखो, सानिया है एक, कोई गर्ल है जिसका रूम है ये, तो सो मैनी थिंग्स आर देयर, सो मैनी थिंग्स कैन बी सीन हेयर. सो रिगार्डिंग दिस देयर विल बी एन एक्टिविटी. एक्सरसाइज फर्स्ट, so what we have to do in this activity, change each item to the plural form in Sanya's room. So whatever you see in Sanya's room, doesn't matter that is singular or plural, but you have to make them plural. Okay, fine. So we can see so many things are there, like cupboard, shelf, book, table, chair, stool, hanger, frock, cloth, knife, curtain, window, photo, bed, doll, footmat, socks, glasses, hairbrushes, bed sheet. So like this. So whatever you see, you have to change them into plural number. So cupboards, cupboards. What we call it? Cupboard. Shelf ka shelves. Book, books. Table, tables. चेयर का चेयर्स, स्टूल स्टूल्स, हैंगर हैंगर्स, फ्रॉक फ्रॉक्स, क्लॉथ क्लॉथ्स, नाइफ नाइव्स. तो नाइफ था देखो के एन आई एफ ई, द स्पेलिंग्स ऑफ नाइफ के एन आई एफ ई वी हैड सीन, सो इट विल बिकम के एन आई वी ई एस, राइट. एफ ई को रिमूव करके हम वी ई एस यूज करेंगे. Curtain, then curtains, window, windows, photo, photos, bed, beds, doll, dolls, footmat, footmats, sock, socks, glass, glasses, hairbrush, hairbrushes, bed sheet, bed sheets, pillow, pillows, plate, plates, drawer, drawers and teddy bear, teddy bears. So this way
we can change them by adding s or removing f using ves. So many ways are there when we change singular to plural. So many rules and regulations are there. Some we are going to read in this chapter. So let's see. Here you see in exercise 2, the plural of noun is formed according to the following rules. So here what it says, the plural of noun is formed according to the following rules. तो यहाँ कुछ रूल्स की डिस्कशन हो रही है भी किन के साथ हमने सिंपली सिर्फ एस ऐड करना है प्लूरल बनाते हुए, किन के साथ कौन से नाउन ऐसे आएंगे जिनमें वाई लगा होगा तो वाई रिमूव करके आई ई एस लगाना है, या फिर सिर्फ वाई के बाद एस ऐड करना है. तो दीज काइंड्स ऑफ रूल वी आर गोइंग टू स्टडी नाउ. सो हियर फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द रूल ऑफ एस. सो बॉय boys, garden gardens, hand hands. Simply we need to add s. House houses, map maps, star stars, stick sticks, table tables. So this way we add s while making singular to plural. Now going to talk about when to use es while making plural. So here you see bench, benches, box, boxes, brush, brushes, es, dish, dishes, gas, gases, glass, glasses, loss, losses, quiz, quizzes, tax, taxes, watch, watches. So after reading all these 10 nouns singular to plural, we can come to know, if we notice, then that in the last, if you see any noun and in the last two characters are there like ch or sh. Here you can see in bench ch and brush sh. When you find in any noun then and you are going to change it into plural number, then you are supposed to use es in the last, right? देखो bench में benches है तो es लगा है, bench में ch आ रहा था last में तो ch आपने देखा तो es आपने add कर दिया. फिर x की बात करें, अगर x last में आ जाता है तो box boxes es add हो जाएगा, brush brush में sh, एज आई टोल्ड यू बी एस एच आ जाए या सी एच आ जाए तो ई एस यूज़ करेंगे प्लूरल वाइल मेकिंग प्लूरल. तो ब्रशेज ई एस यूज़ किया, डिश तो डिश में भी एस एच है डिश में लास्ट में तो डिशेज, गैस है तो मैनी नाउन्स आर देयर इफ़ यू फाइंड एस इन द लास्ट देन वी यूज़ ई एस, सो गैसेज. ग्लास डबल एस इफ़ यू फाइंड, अगर डबल एस भी मिल जाता है तो मोस्टली वी यूज़ ई एस. लॉस एल ओ डबल एस तो लॉसेस. क्विज तो जेड आ जाता है तो क्विजिज, देन ई एस. टैक्स फिर से एक्स आया तो टैक्सेस. वॉच तो वॉच में सी एच फिर से आ गया, जैसे बेंच में आया था स्टार्टिंग में तो वॉच में हमने देखा सी एच है तो वॉचेस. तो इस तरह से हम इनके साथ यूज़ करेंगे ई एस, कब, जब हमने इनको सिंगुलर से प्लूरल में चेंज करना है, राइट. सिंगुलर मीन्स वन और प्लूरल मीन्स मोर देन वन, राइट. हियर कम्स द रूल ऑफ वाई, चेंज वाई इंटू आई ई एस एंड चेंज टू प्लूरल. सो वट वी हैव टू डू, चेंज वाई इंटू आई ई एस. सो दिस इज द मेन लाइन, वाई को हमने आई ई एस में चेंज करना है. आर्मी आर्मीज, वाई को हमने रिमूव किया हटा दिया वहाँ से आर्मी के अंदर से और हमने आई ई एस यूज़ किया वाइल मेकिंग प्लूरल, उसको प्लूरल बनाते हुए. बेबी बेबीज, सिटी सिटीज़. आप देखें जब ये हम जो बन रहे हैं इसे हम क्या कर रहे हैं, वाई हम इसको वाई को यहाँ से हटा के आई ई एस यूज़ कर रहे हैं उसको प्लूरल बनाते हुए. ड्यूटी ड्यूटीज़, यहाँ भी हम देखें वाई हट गया रिमूव कर दिया हमने और आई ई एस यूज़ किया. फ्लाई फ्लाइज,
तो वाई हटा, आई ई एस, लेडी लेडीज, पोनी पोनीज, वाई को रिमूव किया, आई ई एस, स्टोरी स्टोरीज, राइट। तो यहाँ हमने देखो वाई का हमने रूल समझा, अभी कब हमने आई ई एस का यूज़ करना है, जब हम प्लूरल बनाते हैं। तो मैंने आपको पहले क्लास में भी बताया था कि वाई से पहले अगर कोई वाउल आया हो, ए ई आई ओ यू, ये वाउल होते हैं आपको पता है, 21 कॉन्सोनेंट हैं, टोटल 26 क्या होते हैं, अल्फ़ाबेट्स होते हैं ए टू जेड जो हम अगर काउंट करें, और आउट ऑफ 26 जो 26 में से 5 क्या होते हैं हमारे वाउल्स होते हैं, जो कि क्या हैं, ए ई आई ओ यू, क्या हैं, ए ई आई ओ यू, ए ई आई ओ यू, ये 5 क्या हैं, वाउल्स हैं। अब 5 कट हो गए 26 में से, तो बच गए 21, यानी ए के बाद जो बी है, फिर सी है, फिर डी है, ई तो वाउल आ गया, फिर एफ जी एच, फिर आई वाउल आ गया, जे के एल एम एन, फिर ओ वाउल आ गया, पी क्यू आर एस टी, फिर यू वाउल आ गया, वी डब्ल्यू एक्स वाई जेड। तो इसमें क्या है, जो बाकी के हैं उनको क्या बोलते हैं, कॉन्सोनेंट्स, क्या बोलते हैं, कॉन्सोनेंट्स। 5 वाउल्स होते हैं और बाकी 21 कॉन्सोनेंट होते हैं। तो यहाँ हमने जो रूल 3 हम जो कर रहे हैं, वाई से पहले अगर वाउल मिल जाता है आपको, ए ई आई ओ यू, तो आपने सिंपली क्या करना है, एस ऐड करना होता है। अगर नहीं आया हुआ वाई से पहले कोई वाउल, तो आपने आई ई एस का यूज़ करना है। तो आप यहाँ जितने भी वर्ड्स हैं, ये देखिए आप, आर्मी है, क्या वाई से पहले इसमें कोई वाउल आया है, मतलब वाई से जस्ट बिफोर, बिल्कुल जस्ट पहले, तो वाई से पहले क्या है, एम, तो एम तो कोई वाउल है नहीं, तो हमने सिंपली क्या करना है, वाई को रिमूव करके आई ई एस यूज़ करना है। फिर बेबी में देखिए y के पहले क्या है, b, तो b क्या कोई वाउल है, नहीं है, क्योंकि वाउल कौन से होते हैं, a e i o u, तो वाउल होता तो हम क्या करते, सिंपली s ऐड करते, तो वाउल नहीं है तो हमने i e s का यूज़ करना है। सिटी में देखिए y से पहले क्या है, t है, तो t क्या के कोई वाउल है, तो हमने देखा a e i o u, तो ये टी तो आता नहीं उसमें, तो क्या है, ये हमने इसको वाई को रिमूव करके आई ई एस का यूज़ करना है। तो इन सभी में ऐसा ही है, वाई से पहले कोई भी एक भी, जस्ट बिफोर, मैंने ये बात आपने याद रखनी है, आपने ये नहीं देख लेना जैसे आर्मी में वाई से पहले आप सोचो भी ए यहाँ पर आया तो हुआ है स्टार्टिंग में, नहीं, स्टार्टिंग से हमसे कोई मतलब नहीं है, हमने क्या करना है, हमने वाई से जस्ट पहले, बिल्कुल जैसे वाई से पहले एम है, सेकेंड बेबी में वाई से पहले बी है, सिटी में वाई से पहले टी है, ड्यूटी में वाई से पहले टी है, फ्लाई में वाई से पहले एल है, वाई से पहले डी है, वाई से पहले एन है, वाई से पहले आर है, ये देखना हमने, उससे पहले नहीं देखना भाई, उससे फिर और आगे जाके देखें हम भाई यहाँ आया तो हुआ है, ऐसा नहीं है। तो आपको यहाँ से क्या पता चला, अगर वाई से पहले कॉन्सोनेंट है तो हमने क्या करना है, आई ई एस का यूज़ करना है। वाई से पहले कॉन्सोनेंट है जो 21 होते हैं ए ई आई ओ यू को छोड़ करके, अगर कोई भी कॉन्सोनेंट है वाई से जस्ट बिफोर पहले, तो आपने क्या करना है, वाई को रिमूव करके आई ई एस का यूज़ करना है, फाइन। अब चलते हैं सेकंड रूल पे, इफ़ द फाइनल वाई इज़ प्रसीडेड बाय अ वाउल एज इन ए वाई, ई वाई और ओ वाई, तो यहाँ पे ए ई ओ जो ज़्यादा जो वर्ड्स बनते हैं ए ई ओ वाई से पहले आते हैं, तो हमने सिंपली क्या करना है, एस ऐड करना है। तो देखिए जैसे चिमनी, चिमनी, तो चिमनी में हमने क्या देखा, वाई से पहले ई आया हुआ है, तो ई क्या है, एक वाउल है, आपको पता है ए ई आई ओ यू, तो वाउल जैसे ही आया हमने क्या किया, चिमनीज, सिंपली एस ऐड कर दिया, राइट। डे, डे से पहले ए वाई, यानी वाई से पहले जस्ट पहले देखो वाउल आया हुआ है ए, तो हमने क्या करना है, एस ऐड कर देना है। जर्नी, जर्नी से पहले देखो क्या है, वाई से पहले देखिए आप यहाँ पे क्या है, ई है, तो ई अगर उस आपको मैंने बताया भी वाउल आ जाए, तो आपको सिंपली एस ऐड करना है, तो जर्नी। की, कीज, पे, पेज, अब देखो हम वाई यहाँ पे रिमूव क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि उनसे पहले जो ज़्यादातर जो आते हैं ए ई ओ, जैसे हम बात करते हैं ए ई आई ओ यू, फाइव वाउल्स की बात करते हैं, तो ज़्यादा क्या मिलते हैं हमको, ए ई ओ ज़्यादा मिलते हैं,
जो वर्ड्स बनते हैं, तो अगर ये आपको मिल जाते हैं तो आपने सिंपली एस ऐड करना है, राइट। प्ले प्लेज, रे रेज, स्टोरी स्टोरीज, टॉय टॉयज, वैली वैलीज। तो आपने क्या देखा, वाई से पहले जब भी आपने वाउल देखा तो आपने सिंपली एस ऐड कर दिया, राइट। तो डिफरेंस आपको दोनों में पता चल गया होगा, व्हाट इज़ द डिफरेंस, वेयर टू यूज़ ओनली एस एंड वेयर टू रिमूव वाई एंड यूज़ आई ई एस। फाइन, जहाँ आपको लगे भी नहीं पता चल रहा तो आप एक बार दोबारा से देख लेना। देन वी टॉक अबाउट नंबर 4, नाउन्स एंडिंग इन ओ। कोई भी नाउन जो एंडिंग हो रहा है ओ से, प्रसीडेड बाय अ कॉन्सोनेंट, और उससे पहले जस्ट बिफोर क्या है, कॉन्सोनेंट है। कॉन्सोनेंट कौन से होते हैं, जो 21 है ए ई आई ओ यू को छोड़ करके, ए ई आई ओ यू, ये तो क्या है, वाउल्स हैं। और बाकी जो इनको छोड़ करके ए बी सी में जितने भी आते हैं जेड तक, वो सब कॉन्सोनेंट है। तो यही कह रहा है भी ओ में, अगर ओ से पहले अगर कॉन्सोनेंट है, राइट, जनरली फ्रॉम द प्लूरल बाय एडिंग ई एस टू द सिंगुलर, तो हम क्या करते हैं, ई एस जनरली हम उनमें यूज़ करते हैं, ज़्यादातर यही होता है भी ई एस यूज़ होता है। तो आपने जितने भी ये वर्ड्स हैं, सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे, पहले ये नोटिस करते हैं हम, जैसे इनमें देखिए आप, ओ से पहले सभी में देख लीजिए, ओ से पहले फर्स्ट में एल है, कॉन्सोनेंट है, ओ से पहले सी है, ये भी कॉन्सोनेंट है, ओ से पहले आर है, कॉन्सोनेंट है, ओ से पहले टी है, कॉन्सोनेंट है, ओ से पहले जी है, कॉन्सोनेंट है। फिर यहाँ आइए मस्किटो में, ओ से पहले टी है, कॉन्सोनेंट है। कार्गो में ओ से पहले जी है, कॉन्सोनेंट है। इको में कॉन्सोनेंट है, ओ से पहले आर है, कॉन्सोनेंट है। तो आपको समझ आ गया, ए ई आई ओ यू जो पांच वाउल को छोड़ के सभी कॉन्सोनेंट हैं, बार बार रिपीट करने से आपको याद हो जाएगा। तो इन सभी रूल्स में हमने क्या करना है, अगर ऐसा है हमारे पास कुछ ऐसा दे रखा है, तो हमने उनको प्लूरल, वाइल मेकिंग प्लूरल, वी आर सपोज टू यूज़ ई एस इन द लास्ट, राइट। सो बफेलो, सो बफेलो तो ई एस यूज़ होगा। तो रूल हमने डिस्कस कर ही लिया, क्योंकि बफेलो में ओ से पहले एल आ रहा है जो कि कॉन्सोनेंट है, और ओ से पहले अगर कॉन्सोनेंट आएगा तो हम क्या यूज़ करेंगे, ई एस यूज़ करेंगे उसको प्लूरल बनाते हुए। ये तो ये कन्फ्यूज़न रहेगी, जैसे पेपर में आ जाता है कोई चीज़, आपको ओ दे दिया, लास्ट पे ओ आ गया, तो आपको याद नहीं रहेगा भी एस लगाऊं या ई एस लगाऊं, क्या लगाना है। तो आपको ये अगर रूल लर्न होगा भी, ओ से पहले अगर कोई कॉन्सोनेंट आया हुआ है तो मुझे ई एस का यूज़ करना है उसको प्लूरल बनाते हुए, राइट। फिर कैलिको है, फिर कैलिकोस हो जाएगा ई एस, निग्रो है निग्रोज हो जाएगा, ई एस यूज़ होगा। पोटैटो है, पोटैटो का पोटैटोज, ई एस यूज़ करेंगे। मैंगो है मैंगोज, ई एस यूज़ होगा। मस्किटो है मस्किटो में ई एस यूज़ होगा, मस्किटोज। कार्गो है कार्गो में कार्गोज बनाने के लिए ई एस यूज़ होगा। इक्को है इक्कोज, ई एस यूज़ करेंगे। फिर हीरो है तो हीरो का हीरोज हो जाएगा, ई एस यूज़ होगा। वॉलकैनो है तो वॉलकैनोज, ई एस यूज़ होगा। सो हेयर वी कम टू नो दैट इफ द लास्ट लेटर इज़ ओ एंड बिफोर दैट एनी कॉन्सोनेंट इज देयर, इन दैट केस वी यूज़ ई एस वाइल मेकिंग सिंगुलर टू प्लूरल। फाइन, सिंगुलर से प्लूरल बनाते हुए अगर एल से पहले या सॉरी ओ से पहले अगर कोई कॉन्सोनेंट है तो हमने उसमें ई एस ऐड करके उसको प्लूरल बनाना है। फाइन, ऑल वर्ड्स एंडिंग इन डबल ओ, हेयर यू सी ऑल वर्ड्स एंडिंग इन डबल ओ, आई ओ, ई ओ, वाई ओ एंड सम वर्ड्स एंडिंग इन ओ फॉर्म द प्लूरल बाय एडिंग एस टू द सिंगुलर एस। अब कुछ एक वर्ड्स ऐसे हैं जिनमें अगर लास्ट में डबल ओ आ जाए, किसी नाउन के अंदर डबल ओ लास्ट में आ जाए, आई ओ लास्ट में आ जाए, ई ओ लास्ट में आ जाए और वाई ओ लास्ट में आ जाए, ठीक है, तो उसमें हमने क्या करना है, तो एंडिंग इन ओ फ्रॉम
द प्लूरल बाय एडिंग एस. तो हम इसमें एस ऐड करके उनको क्या करते हैं, सिंगुलर में एस ऐड करके उनका प्लूरल बनाते हैं. जैसे बैम्बू स्टिक होती है आपको पता है, तो बैम्बू का बैम्बू, सिंपली एस आएगा इसमें. तो हमने अभी हमने जो ऊपर किया था क्या था, ये ओ था, ओ से पहले जब कॉन्सोनेंट आए थे तो हमने ई एस यूज़ किया था. अब यहाँ पे कुछ इस तरह से एक्सेप्शनल केसेस भी मिलेंगे जहाँ पे हम सिर्फ और क्या करेंगे, एस ऐड करेंगे. एक्सेप्शनल केसेस कौन से होते हैं भी, जहाँ पे जो रूल हमने बनाया है वो फॉलो नहीं होता, ठीक है, वो इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते हम. तो यहाँ देखते हैं बैम्बू, तो बैम्बू डबल ओ आया तो हमने सिंपली एस ऐड कर दिया. पियानो, तो पियानो, पियानो में क्या है, सिंपली एस यूज़ हो जाएगा. कुछ एक वर्ड्स उन्होंने कहा था भी ओ से भी एंड होते हुए, यहाँ से देख सकते हैं यहाँ ऊपर इन ओ फॉर्म. रेशियो, तो रेशियोस एस ऐड कर देंगे इसमें. आई ओ आ रहा है तो आई ओ का रूल ऊपर बताया था कहीं, ये रहा, आई ओ आ जाए तो हम क्या करते हैं, सिंपल एस यूज़ करके उसको प्लूरल बनाते हैं. स्टीरियो, स्टीरियो तो इसमें सिंपल एस ऐड करेंगे हम, सिंपल एस ऐड कर देंगे तो स्टीरियोज हो जाएगा. ई ओ का रूल बताया था यहाँ ऊपर, ये देखिए ई ओ, ओ से पहले अगर ई है तो सिंपली एस हो जाएगा. स्टूडियो, स्टूडियोज तो सिंपली एस, आई ओ वाला रूल है. फटो, तो फटोज तो इसमें आप एस, सिंपली एस ऐड कर देंगे. कुकू, तो डबल ओ का रूल आ गया तो सिंपली डबल ओ आ जाए तो हम एस ऐड करते हैं सिंपली. क्यूरियो, क्यूरियो का फिर आई ओ वाला रूल आ गया ऊपर जो दिया था ये रहा, तो सिंपली एस ऐड होगा. एंड डायनेमो, डायनेमो, डायनामोस तो ये सिंपली हमने एस ऐड कर देना है इसमें वाइल में. कि ये कुछ एक वर्ड्स हैं जो कुछ रूल्स होते हैं जिसमें जो हमने फॉलो करने हैं, इनको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, कन्फ्यूज़न ना हो. तो वी नीड टू टेक अ रीडिंग अगेन एंड अगेन, बार बार जब हम इसको पढ़ते हैं, देखते हैं, सुनते हैं तो हमको क्लियर जो डिफरेंस है वो क्लियर हो जाता है. राइट, नाउंस एंडिंग इन एफ और एफ ई फॉर्म द प्लूरल बाय चेंजिंग एफ और एफ ई इंटू वी ई एस. अब कोई नाउन एंड हो रहा है एफ या एफ ई से, कोई भी नाउन अगर एंड हो रहा है एफ या एफ ई से, तो हमने क्या करना है, चेंज करते हुए एफ और एफ ई इंटू वी ई एस में हम इसको चेंज कर देंगे. राइट, तो देखिए कैसे, का तो एफ कट जाएगा तो एफ को हम रिमूव कर देंगे, हटा देंगे और वी ई एस काफ्स हो जाएगा. हाफ तो ये हाफ्स. नाइफ, एफ रिमूव किया, नाइफ्स. लीफ, लीव्स, एफ रिमूव किया, वी ई एस का यूज होगा. लाइफ तो लाइव्स, एफ रिमूव किया, वी ई एस. लॉफ, लॉफ्स, लॉफ क्या होता है, जैसे कोई पीस हो गया, जैसे ब्रेड का एक लॉफ होता है ना, पीस ऑफ ब्रेड जैसे बोलते हैं, तो लॉफ्स. शेल्फ, एफ रिमूव किया, वी ई एस, शेल्फ्स. थीफ, थीफ क्या होता है, चोर को बोलते हैं, और एक चोर है तो थीफ है, और एफ रिमूव कर देंगे थीव्स तो ज़्यादा, एक से मैनी थीव्स हो गए, यानी चोर हो, ज़्यादा चोर हो गए. वाइफ, तो वाइफ का बन जाएगा प्लूरल वाइव्स, डब्ल्यू आई वी ई एस, वाइफ्स. वुल्फ, तो वुल्फ क्या होता है, भेड़िया, तो वुल्फ्स, डब्ल्यू ओ एल, एफ रिमूव कर देंगे, वी ई एस. तो हमने देखा अगर कोई नाउन एफ या एफ ई से एंड हो रहा है तो हमने सिंपली क्या करना है, एफ को उसको रिमूव करके वी ई एस यूज़ करके उनका प्लूरल बनाना है. राइट, बाय नाउंस एडिंग इन डबल एफ, आज इतना ही कर लेते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे. इसके बाद इतना आप अच्छे से कर लें, इसको बार बार देखें सुने तो आपकी अच्छी कमांड बन जाएगी. ओनली वन रूल इज़ देयर व्हेन यू आर गोइंग टू लर्न समथिंग, दैट इज़ रिपीटिशन. बार बार जब आप रिपीट करते हो ओनली देन यू कैन कीप ऑल द थिंग्स इन योर माइंड. ओके,
So bye bye for now. See you in next video. Dhan Dhan Sadhguru, Tera Hi Asra.